नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं एक नई वीडियो जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित हो सकती है। दोस्तों, आज आपको बताएंगे खांसी को ठीक करने वाली रामबाण सिरप के बारे में। यह बहुत ही अच्छी सिरप है जिसको आप जानेंगे। कफ ड्रिल दोस्तों, यह खांसी की बहुत ही अच्छी सिरप मानी जाती है जो कि अपने आप में एक पॉपुलर ब्रांड मानी जाती है, जो कि इंटास फार्मा द्वारा बनाई जाती है। यह मार्केट में आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगी, जिसको आप खांसी के लिए ले सकते हैं। दोस्तों, यह खांसी को ठीक करने में बहुत ही अच्छी सिरप मानी जाती है, जो खांसी को जड़ से ठीक करने में मदद करती है। यदि किसी व्यक्ति को खांसी आने पर बलगम निकल रहा हो, तब भी यह सिरप बहुत ही लाभदायक है। वैसे तो आपको मार्केट में खांसी की बहुत सी दवाई मिल जाएगी, लेकिन कफ ड्रिल कफ सिरप बहुत ही अच्छी सिरप है जो खांसी को ठीक करने में बहुत ही लाभदायक है। दोस्तों, इस सिरप का उपयोग अपने डॉक्टर के परामर्श के बाद ही करें, जिससे आपको कोई दुष्प्रभाव न हो। दोस्तों, अब इसके डोजेस के बारे में बात करेंगे। यदि कोई व्यक्ति जिसकी उम्र 18 से ऊपर है तो वह दिन में सुबह शाम 10 ml ले सकता है। इससे अधिक डोज लेने पर आपको नींद भी आ सकती है, इसलिए इसका सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह परामर्श ज़रूर लें और उसके बाद सेवन करें। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए।